तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एसी टेक्नीशियन एड्स के बारे में कि एसी टेक्नीशियन एसी रिपेयरिंग के ऐड किस तरह के बनाए जाए कि यहाँ पे काफ़ी अच्छे काम आए। अगर आप ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं तो 100% आपको जो काम मिलेगा वो है गूगल एड से मिलेगा। तो जब आप गूगल में जाते हैं और एसी रिपेयर सर्च करते हैं, अपनी सिटी का नाम डालते हैं, तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऐड आपको दिखाई देंगे, जिसमें इस तरह के जो एड्स होते हैं इसमें रिस्पॉन्स आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, क्योंकि यही एक तरीका है मार्केट में आपका काम आने का, जिससे कि गूगल में कोई सर्च करेगा तो आपको गूगल पे नंबर दिखाई देगा। जब कस्टमर उस नंबर पर क्लिक मारेगा सीधा कॉल डायलर पे चला जाएगा। तो इस तरह के ऐड आप देख पा रहे हैं काफ़ी सारे चल रहे हैं। अगर आप इस तरह के ऐड बनाना चाहते हैं तो ये मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं दिए नंबर पे। अब यहाँ पे दूसरे नंबर पे जो आता है वो है गूगल मैप लोकेशन। ये भी एक तरीका है जिससे आपका काम मिलता है। इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है कि गूगल मैप वो काम आ सके। तो अगर आप एसी टेक्नीशियन है, एसी रिपेयरिंग का काम करते हैं, तो आप मुझसे इस तरह के ऐड के लिए कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।